ट्रैक्टर कंपनी की तरफ से आए हुए मेरा नाम सौरभ गुले और हमारे साथ जो है इमरान भाई नमस्ते नमस्ते तो सर हम आपकी क्या है ना कि यहाँ पे मुलाकात लेने के लिए आए हैं कि आपने जो है न, सबसे पहले हम आपका परिचय दे दिया थोड़ा सा आप भी अपने बारे में आ, जो परिचय है दे दीजिए मारू गाम वाकंदर तालुका नु ओड गाम ये नाम, नाम खातेदार हूँ मारू नाम।, नाम भरत भाई कुपोत भाई राजपूत नंबर तिया सत्या ओके तो भरत भाई आप जो बताया कि यहाँ से तेरह किलोमीटर की दूरी पे आपका गांव है ठीक है? तो हम आपसे एक जानकारी लेना चाहते हैं कि आप जो है कि ये अपना सॉलिस का ट्रैक्टर लिया तो ये ट्रैक्टर लेने से पहले आप कोई ट्रैक्टर चला रहे थे या डायरेक्टली अपना सॉलिस का ट्रैक्टर ले लिया नहीं नहीं पहले नहीं, बीजू ट्रैक्टर है तुम्हारी सोनाली का अच्छा निकलो અને સોલ્યુશનો શોરૂમ આપણે વાકાનેર જોયું પછી જોયું નવો ટ્રેક્ટર હે કીધું કલા આતો માર્યો જોયું અંદર ગઈતે ખબર પડી કે આ તો ઉદરીશભાઈનો હે મારો મિત્ર હારજા અને પહેલું ટ્રેક્ટર વાકાનેર તાલુકામાં 4215 પહેલું ટ્રેક્ટર મે લીધું સૌ પ્રથમ બરોબર તો બરાબર મે મને એક વાત બતાય કે યે 4215 જો આપકા ટ્રેક્ટર મતલબ કે આપને જો ટ્રેક્ટર લીયા હે

तो ये 4215 यही लेने का प्लान था या मतलब लेने को निकले तब 4215 ही लेने का प्लान था या कोई और ट्रैक्टर लेने का प्लान था नहीं नहीं पहला तो बिजू ट्रैक्टर लेવાનો प्लान હતો પછી 4215 મે પાસ કર્યું નહીં મોટું નહીં નાનું નહીં ઓકે પેલા કયા ટ્રેક્ટર લેવાનો પ્લાન હતો પેલા મારી પાસે સોનાલિકા હતું સોનાલિકા જ લેવાનો હતો સોનાલિકા પર સોનાલિકા કયા મોડેલ સોનાલિકા 740 740 બરોબર તો સોનાલિકા કેન્સલ કરીને પછી 40 4215 લીધું

यानी कि पलटी पलटी हल जो है उसके ऊपर रोटावेटर के ऊपर रोटावेटर थ्रेशर के ऊपर मतलब की मतलब कि जैसे कि देखा जाए तो ओवरऑल मतलब कि सभी इंप्लीमेंट के ऊपर आप ट्रैक्टर चला रहे हो तो आप जो है मतलब कि सभी इम्प्लीमेंट के ऊपर ट्रैक्टर चला रहे हो तो अपना जो ट्रैक्टर है बयालीस पंद्रह तैतालीस एचपी इसके ऊपर आपको एवरेज के मामले में कैसा लगा जो पहला पुराना ट्रैक्टर था और ये जो सॉलिस का ट्रैक्टर लिया तो दोनों ट्रैक्टर में आपको क्या अंतर लगा मतलब की

और ट्रैक्टर जो है पुराने ट्रैक्टर से तीन एचपी भी ज्यादा है और जो है एवरेज भी ज्यादा मिल रहा है मतलब कि बड़ा एचपी होने के बाद भी एवरेज बड़ा मिल रहा है और वो कम एचपी होने के बावजूद एवरेज भी नहीं दे रहा था ठीक है ना यही कहने का मतलब हाँ। आपका ठीक है तो भरत भाई आप आप जो है कि अभी ये जो है बाकी जो परफॉर्मेंस ट्रैक्टर का रहा तो आपने बताया बाकी इसका कंफर्ट सीट का जो कंफर्ट है जो अपना सीट है इसका कंफर्ट आपको कैसा लगा कि ये सीट का कंफर्ट रहा बाकी गियर सिस्टम रहा बाकी जो ट्रैक्टर के फीचर्स है जो अपना ई थ्री है आपको ये मतलब कि कैसा लगा कि ये जो टेक्नोलॉजी है अपने ट्रैक्टर की सॉलिस टेक्नोलॉजी है ना यहाँ ये, ये प्लेटफॉर्म वगैरह अपना प्लेटफॉर्म आ रही है पहला तो आपको डिटेक्टर है आपने थकान न चगिए पूछ कर है चगिए पूछ कर आई थी आपने गियर मैं सिस्टम है आई रिवेश लो आई थी आई really ने चेंज करो नहीं, जरूर नहीं। तो मतलब ये कंपनी ने जो टेक्नोलॉजी दी है एकदम आसान मतलब की दिया है मतलब की ज्यादा ग्राहक भी मतलब की आ, ये परेशान ना हो पाए इसलिए मतलब की आपको बढ़िया लगा ये बीजा ट्रैक्टर का तो सर पड़े अच्छा मतलब दूसरे ट्रैक्टर के कॉम्पिटिशन के ट्रैक्टर के मामले में अच्छा ही है ये अच्छा है और बाकी आप जरा थोड़ा सा बताइए कि आपको ट्रैक्टर में और क्या क्या अच्छा लगा कि जो आपने ट्रैक्टर लिया क्या क्या अच्छा लगा

कंट्रोल चीज मतलब कंट्रोल। कंट्रोल अच्छा okay. अच्छा okay. तो बहुत बढ़िया लगा ठीक है और जो आपने ट्रैक्टर लेने के बाद आपके गाँव में जब सोलिस का नया ट्रैक्टर गया है ये अपना बयालीस पंद्रह तैतालीस एच पी तो ट्रैक्टर देखने के बाद गाँव में से मतलब की कोई किसी का मतलब की आपको आया होगा की जो

और क्या चीज अच्छी लगी आपको कि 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 अपना जो ट्रैक्टर आपने आपने लिया उसमें और एक एक चीज चीज आप बताओ मतलब इसमें एक आपके जानकारी में होगी होगी बिल्कुल हो आपको भी पता होगा पर आपके ध्यान में नहीं होगी पे एंजीन बदलू बजबूत बीजा ट्रेक्टर करता है nano hp nu tractor hoy taakat karava jaavu to diesel jaju kai motu hoy to diesel apvano j nathi barobar ena karta saral pade he okay cooling system matlab seven stage cooling system aap baat karo okay seven stage cooling system awaat nikadi jay okay taiyare ke aati he okay ajari system okay ajari system वो, गेंगे वो, गेंगे वो, गेंगे वो, गेंगे। वो आपका कहने का मतलब है कि आपको ये जो सेवन स्टेज कूलिंग सिस्टम दिया है कंपनी ने ये सबसे बढ़िया दिया है बढ़िया दिया है ठीक है तो और और बताओ आप और ये स्वीट पे है ना हाँ बराबर बीजा ट्रैक्टर है सिस्टम मानी सारी है साइलेशन बाहर काटने को है અથવા આ થાકો આનો બોનર કર્યું ને આ જેક સિસ્ટમ આવી ગઈ ચાપ દબાવો ને તમે ખાલી બરોબર આખો બોનર તો આનો ખુલી જાય બહુત બઢિયા થઈ ગઈ આ રીડર આગળ કટમ થઈ ગઈ આ જગ્યા ખુલી થઈ ગઈ હવા લેવામાં અને સળડતા પડે ગરમ ઓછું થાય મતલબ કે એ જો સેવન સ્ટેજ કૂલિંગ સિસ્ટમ કંપનીને دیا છે જો ટેકનોલોજી દીએ वो बाकी ट्रैक्टर से अन्य ट्रैक्टर से बहुत बढ़िया है ठीक है ना और ये जो मतलब की आप कह रहे हो ये आ, यहाँ पे दिया है स्पेस ओपन दिया है और यहाँ से जो हवा अंदर जाती है तो वो बहुत बढ़िया से कूलिंग करती है बहुत बढ़िया तो कूलिंग मतलब कि अभी तक आपने जो ट्रैक्टर लिया है आपके पास अभी दूसरा ट्रैक्टर लिया है आपने और पहले भी मतलब कि शोरूम का पहला ट्रैक्टर आपने लिया था तो उसके बराबर आपने पहला ट्रैक्टर चला लिया है तो उसमें मतलब कि आपको कैसा लगा मतलब कि जो उसका कंफर्ट जो उसका कूलिंग सिस्टम है अभी तक ट्रैक्टर गर्म हुआ नहीं हुआ उसका गर्म नहीं होता चाहे दस कला बारह कला चौबीस कलाक कला लगे ट्रैक्टर बंद न करे okay, ओके मतलब चौबीस घंटे आपने मतलब कि ज्यादा से ज्यादा बीस घंटे के ऊपर ट्रैक्टर चला लिया चला मतलब कि एवरेज बीस घंटे के ऊपर ट्रैक्टर चला लिया तो ट्रैक्टर गर्म भी नहीं हुआ एकदम बढ़िया से कूलिंग कर रहा है असल कूलिंग करे आपनो चेक करवा हाटू दाने आगे ले दू तो 24 કલાક મત એક કેટલું ગરમ થાય છે કેટલું કૂલિંગ કરે છે આ બેટરી સ્ટેન્ડ આયા આવી ગયું બરોબર કે 12 હતું ને એ આયા આવી ગયું ઓકે સેફટી આની બેટરી ની થઈ ગઈ બરોબર બહુત બઢિયા અને આની જે બમ્પર સિસ્ટમ રહી ને બમ્પર સિસ્ટમ આખે આખું આ એટલું મજબૂત ને એ રીતે બનાવ્યું છે કે આ બીજો ہارમોન દાતીમાં નીમાં તો ખાસ કઈલ નો આવે તો ખાણ માં તમે પથ્થર જે બેલા કે બેલા ટ્રોલી મે જો બેલા મતલબ કે પથ્થર જો ભરતે હો મતલબ કે ઘર બાંધકામ કેલે કે દીવાર બાંધકામ કેલે ભરતે હો ઓ બેલે કી વાત કર ર હું ઓકે નો જો વજન થાય ને કેટલો વજન સીમાય નો થાય બીજો ટ્રેક્ટર તમાર ગમી બીજો ટ્રેક્ટર માં આપણે હાકે લીધું વદ થઈન તમારે 180 बेला हम्म मतलब कि अन्य अन्य ट्रैक्टर में आप भरते हो तो ये 180 बेला 180 में ट्रैक्टर आगे से ऊंचू થઈ જાય અછા આગે સે ઉડ જાતા હૈ હા ઓકે ઓર અપને મે અપને મે આમ 200 બેલા મે ભરેલા એટલે 250 બેલા આપને ઇસમે ભરા 4042 15 43 સ્પેશિયલ ટ્રેક્ટર હા ખાણમાંથી બહાર કાઢીને એ ટ્રેક્ટર ઊંચું નો થાય અછા મતલબ કે જોબ આપને અપને ટ્રેક્ટર મે બેલેજ સ્પેશિયલ ટ્રેક્ટર મે 250 એટલે કે 250 બેલા ભર ટ્રોલી મે હા ઓર બહાર نکલા

એટલે એટલું મજબૂત થઈ ગયું ને એટલે આગળથી આ ટ્રેક્ટર ઊંચું તો નો થાય બરોબર બહુ બઢિયા આની જે આગળ આ શેપ બનેયો છે આ એને પા કઈ તો આપણે દાઢી બરોબર આનું વજન જેવડું એને ફિટ કર્યું છે તો ટ્રેક્ટર ભી ઊંચું નો થાય આ મે ખુદે હાકેલું બરોબર 20 બેલામાં મે ખુદે હાકેલું બહુત બઢિયા બહુત બઢિયા અને આન એક ડેશબોર્ડની તમને વાત કર ઓકે આ જે ડેશબોર્ડયું ને આ ડેશબોર્ડ બોર્ડ આની સર્વિસ કરવાનો જ્યારે પણ તમારે ટાઈમ થાય આનો સર્વિસ કરવાનો માનો કે પચાસ કલાકની આસપાસ એકટર કે હાલી ગયું કે સર્વિસ થઈ ગયું કે કુલિંગ છે કે કોઈ પણ વસ્તુ એકદા ટાઈમ માં હવા ઓછી થઈ જાય ને તો એલાર્મ આપણને કહી દઈએ બરોબર ડ્રાઈવર ગમે એ હાકતો હોય ને તો ઉપાધી નહીં તરત બીક થાય બરોબર सर्विस करवाने टाइम तुमरो થઈ ગયો હોય ને એટલે તરત જ આ ટ્રેક્ટર ને આ ડેશબોર્ડ પર તરત જ દેખાઈ દે બરોબર ટ્રેક્ટર કા ખાસામાં 5 વર્ષની આ કંપની વોરંટી આપે આપણને આ બીજું ટ્રેક્ટર ગમે તમે લ્યો ને એમાં 2000 કલાક અને આ 2 વર્ષ 2 વર્ષની જ વોરંટી દી તો કે મતલબ આપકા કહેને કા મતલબ હે કે apne tractor me 5000 ghanta ya to 5 saal ki warranty aati aur anya tractoro me jo hai 2 saal ya to

ट्रैक्टर को मतलब की प्रॉब्लम होता है मतलब की प्रॉब्लम तो होता नहीं अगर प्रॉब्लम भी होता है तो वो कंपनी या डीलर आके फ्री ऑफ कॉस्ट और विदाउट लेबर चार्ज बिना लिए आपको करवा के देते ठीक है ना और अन्य कंपनियों में क्या आपने बताया जैसा कि दो दो हजार घंटे या तो दो साल के अंदर होता है तो उसका जो भी खराब होता है पार्ट या जो भी चीज एक्स वाई तो उसमें उसमें कसौटी जो है जिस चीज़ की कसौटी है उतनी लेंगे जितनी कसौटी आएगी उतनी देनी पड़ेगी अन्य ट्रैक्टरों में हा, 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 और अपने चीज है निया बार आपका कहने का ये बहुत बढ़िया भरत भाई बहुत बढ़िया कैपेसिटी भी आपने जैसा बताया की दो किलो के आती है अन्य ट्रैक्टरों के मामले में ठीक है ना दो हजार किलो बरोबर ब आपने ये जो अपना सॉलिस का जो ट्रैक्टर है बयालीस पंद्रह जब आपके गांव में ले गए आप नया ट्रैक्टर जब पहली बार ले गए तो उसके बाद से मतलब कि काफी समय हो गया है कि उसके बाद से आ, आपके गांव में और भी ट्रैक्टर गए होंगे कि आपके रेफरेंस से या आपका देखते हुए। अच्छा, जो ही नहीं ना, ना ट्रैक्टर में देव रहेगा अच्छा मतलब आजू बाजू ना गांव मानिए अच्छा मतलब जब से आप ट्रैक्टर ले गए उसके बाद जो है आपका ट्रैक्टर देखते हुए या जो आपके आजू बाजू में जो गाँव है वो जो आपके कॉन्टेक्ट में है तब

जो आपने टाइम निकाल के हमको टाइम दिया और जरा थोड़ा सा मतलब की अपने ट्रैक्टर के बारे में जो है फीडबैक दिया बहुत बढ़िया लगा आपकी बात जो सुन के बहुत बढ़िया लगा हमको और भी अगर कोई मतलब कि आपको ट्रैक्टर लेने वाले हो या आपके नियर बाय हो तो आप बिल्कुल बताइए अगर आपको कोई भी सहायता चाहिए किसी भी चीज की तो बिंदास बेझिझक होके आप हमसे कांटेक्ट करिए या तो अपने नियर बाय जो डीलर है वो तो आपके पास है ही कॉन्टेक्ट नंबर होगा बिल्कुल कोई भी समस्या हो तो बिल्कुल कॉन्टेक्ट करिए हम आपके लिए आपके सेवा में हाजिर रहेंगे बिल्कुल आपका मन से फिर से धन्यवाद करता हूँ